ये है दोस्तों एम आई का 9 पावर या रेडमी 9 पावर कह लीजिए इसको। ठीक है, इसमें प्रॉब्लम आया दोस्तों कि इसमें साउंड नहीं आ रहा है, कोई भी नोटिफिकेशन साउंड वगैरह कुछ भी, यूट्यूब वगैरह कुछ भी यानी कि काम नहीं कर रहा है इसमें साउंड वगैरह। तो यहाँ पे हम टच कर रहे हैं तो यहाँ पे आवाज़ करना चाहिए, जबकि वॉल्यूम फुल किया हुआ है यहाँ पे, ये देखिए। ठीक है, लेकिन कुछ भी हमारा यहाँ पे नहीं आ रहा है। स्पीकर भी ठीक है, यहाँ तक कनेक्टिविटी भी ठीक है हमारा, लेकिन जो वोल्टेज है वो आउटपुट नहीं हो रहा है। अगर यहाँ पे ध्यान से, तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा सील्ड है जो दबा हुआ है अंदर की ओर, तो हो सकता है दबने के बाद ये प्रॉब्लम आया हो। तो यहाँ पे रिंगर आईसी होता है दोस्तों। ठीक है, इसको हमें सील्ड को यहाँ पे थोड़ा सा उठाना पड़ेगा, चेक करके कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। ठीक है, चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए। तो चलिए मदरबोर्ड को बाहर निकालते हैं हम। तो यहाँ पे थोड़ा सा हमें कट लगाना पड़ेगा दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ हमने थोड़ा सा कट लगाना है। चलिए, ये हमारा रिंगर आईसी है दोस्तों, इसको हम निकालेंगे बाहर और दूसरा लगा के देखते हैं डायरेक्टली। ठीक है, कनेक्टिविटी सारा कुछ हमने चेक कर लिया है, नीचे से ऊपर तक कनेक्टिविटी ठीक है। चलिए, यहाँ पे हमने देख सकते हैं आप कि हमने इसमें लगा दिया है। अब इसको ठंडा होने देते हैं दोस्तों, उसके बाद हम चेक करके देखेंगे साउंड आता है या नहीं आता है। ठीक है, चलिए, ये छोटा सा आईसी है, देख सकते हैं, इसको अभी हमने रिप्लेस कर दिया है। ये ठंडा हो चुका है दोस्तों, अब हम इसको चेक करके देखते हैं। ठीक है, ऑन करते हैं इसको। चलिए दोस्तों, इसको हमने ऑन कर दिया है। ठीक है, इसको ऑन होने देते हैं पूरी तरीके से। ठीक है, चलिए, ये ऑन हो चुका है। अब यहाँ पे लॉक, इसमें लॉक लगा हुआ है दोस्तों, तो इसको हम इमरजेंसी में ही चेक कर सकते हैं, दूसरा तो कोई उपाय नहीं है। यहाँ पे चार्जिंग लगाते हैं। तो यहाँ पे साउंड सुनिएगा। ठीक है, तो ये क्लियर हो चुका है दोस्तों। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे इमरजेंसी में आपको ये साउंड आपको पता चल जाएगा। तो देख सकते हैं सही हो चुका है। ठीक है, अब यहाँ पे लॉक पता नहीं मुझे कितना है,
इसमें, नहीं तो इसको हम चेक करके आपको सुना देते। ठीक है, ये दूसरे शॉप से आया है, तो ये आईसी आपको रिप्लेस करना है, बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फ़िलहाल इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।